watching this video. Very high quality pigeon in this channel from Raza Photography and Technical. को अगर सर्दी होए या ठंडी लगे या उसका आँख जो है वो पानी पानी हो जाता है ना, तो उसके लिए बेहतरीन इलाज है मेरे पास। एकदम 100% काम करेगा ही करेगा। ठीक है, तो वो है ये डॉक्स एक्सेल। डॉक एक्सेल 500 या 100 ये जो टैबलेट है, इसको आप यूज़ करने से आपका कबूतर का जो सर्दी है, खांसी है, जो आई में पानी आ जाता है, रास्ता है, वो एकदम 100% क्लियर होगा ही होगा, एकदम गारंटी के साथ। ठीक है, जो मैं अभी अप्लाई करूँगा मेरे कबूतर के ऊपर, मैं अप्लाई कर चुका हूँ, बहुत अच्छा वर्क है, आउटपुट है, आप भी कर सकते हो। चलो अब कैसे करते हैं आपको दिखाते हैं। देखिए कैसे निकालते हैं, ये टैबलेट कैसे यूज़ करते हैं। ये पूरा एक बड़ा टैबलेट में आता है। ठीक है, इसको खोलना पड़ता है। खोलो मत, खोलो मत, इसको हम काट लेंगे। आप थोड़ा सा वीडियो पकड़ो, कैमरा पकड़ो, इसका जैसा है, अब ऐसे काट लो थोड़ा सा। ठीक है, ऐसे काट लेने से क्या हुआ, इसके अंदर जो है दाना है, बहुत सारा दाना है। ठीक है, तो आपको 2 टाइम 10-10 करके दाना कबूतर को खिलाना है, तो फिर आपका कबूतर सुस्त हो जाएगा एकदम गारंटी के साथ। ठीक है, चलो हम दिखाते हैं कैसे। ये रहा वो कबूतर, इस जो हमारा कबूतर है, ये हमारा कबूतर है। इसको प्रॉब्लम था इसलिए हम खिला रहे हैं। ये देखो, ठीक है, चलो ठीक है, वो बहुत ही एकदम ठीक हो जाएगा कबूतर 2-3 दिन में। एक खिलाने के बाद अब थोड़ा पानी खिला दीजिए। ठीक है, तो वो पानी खिलाने के लिए जा रहे हैं अभी। कुछ लोग पानी थोड़ा डाले ना उसमें, और ऐसे चीर के थोड़ा सा, बस। बहुत ही बेहतरीन कबूतर है ये हमारा।